हेलो मॉमीज एंड डैडीज़, वेलकम बैक टू आवर चैनल माय करियर मदरहुड। और मैं हूँ प्रतीक्षा और मैं आज आपके लिए एक और वीडियो लाई हूँ जिसमें मैं आपको बताने वाली हूँ कि कफ़ एंड कोल्ड से हम और किस तरह से अपने बच्चों को बचा सकते हैं। मैंने लास्ट वीडियो एक डाला था जिसमें मैंने बताया था एक मस्टर्ड ऑयल मिक्स वो कैसे हमें बनाना है घर पे और उसे हम अपने बच्चों पे कैसे अप्लाई करेंगे। आज जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ आपके पास वो है जायफल रेमेडी। इसमें मैं आपको बताऊंगी कि जायफल को हम अपने बच्चों को कैसे दे सकते हैं, जायफल के क्या क्या फ़ायदे होते हैं, वो हमारे बच्चों को किस तरह से हेल्प कर सकता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि एज़ मैंने पहले भी बताया कि मैं एक न्यू यूट्यूबर हूँ और मुझे आपकी मोटिवेशन की बहुत ज़रूरत है ताकि मैं आपकी हेल्प कर सकूँ, न्यू मदर्स की, एक्सपेक्टिंग मदर्स की। तो उसके लिए प्लीज़ मुझे पसंद करिए, मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ और सब्सक्राइब करिए। आप मेरे वीडियो के नीचे एक देखेंगे सब्सक्राइब बटन है, उसे क्लिक करिएगा और उसे क्लिक करने की थोड़ी देर बाद एक छोटा सा बेल आइकन आएगा, उस पर भी हिट करके प्लीज़ वो प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब जब मैं न्यू वीडियोज़ डालूँ आपके पास नोटिफिकेशंस आती रहें। सो चलिए आप ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ मैं, बट स्टार्ट करने से पहले मैं ये बताना चाहूँगी आप ये वीडियो एंड तक देखिएगा बिकॉज एंड में मैं आपसे कुछ और टिप्स शेयर करूँगी जो आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है अपने बच्चों को ये रेमेडी देने से पहले। सो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। यहाँ पर मैंने सील लिया है और यहाँ पे बॉइल्ड वाटर है और एक जायफल है। बॉइल्ड वाटर रखा हुआ था मैंने, इसे हल्का ल्यूकवार्म फॉर्म में ही आपने यूज़ करना है और ये जायफल को आप रीयूज़ भी कर सकें। अब आप सील पे थोड़ा सा पानी डालेंगे, लगभग हाफ चम्मच। उसके बाद जायफल को इस पर रब करेंगे। ध्यान रखिएगा सील हमेशा साफ़ होनी चाहिए बिकॉज़ डायरेक्ट ये बच्चे के मुंह में जा रही है, हमारे हाथ साफ़ होने चाहिए। जायफल को मैंने अप एंड डाउन मोशन और राउंड राउंड मोशन में रब किया है। देखिए इस तरह का कुछ पेस्ट बन जाएगा। उसके बाद आपने ये पेस्ट को एक स्पून में निकाल लेना है इस तरह से। मैंने अपने हाथ यूज़ किए, ध्यान रखिए आप अपने हाथ बिल्कुल सफ़ा रखें, स्टेरिलाइज रखिए, सैनिटाइज़र यूज़ करिए बच्चों का कुछ भी करने से पहले। अब ये जो है हमारा बहुत ही कंसनट्रेटेड फॉर्म में है, इसे हम थोड़ा डाइल्यूट कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे हाफ स्पून अराउंड इसमें ल्यूकवार्म वाटर मिक्स किया है और अब ये हमारा जायफल बिल्कुल रेडी है बेबी को देने के लिए। इट्स ऑल रेडी नाउ। तो यहाँ पे आपने देखा मैंने ये मिक्स कैसे बनाया है। तो अब हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है, हमें इन बातों का ध्यान रखना है कि सबसे पहले जो हमने सील ली है उसे आपको अच्छे से वॉश करके रखना है बिकॉज़ हमें बच्चों को देना है तो कोई भी गंदगी उनके पेट में नहीं जानी चाहिए बिकॉज़ डायरेक्टली ये बच्चा कंज्यूम करने वाला है। दूसरी चीज़ हमने यहाँ अपने पेस्ट बनाने में अपने हैंड्स की यूज़ बहुत ज़्यादा की है, तो आपने अपने हैंड्स को अच्छे से वॉश करना है, सैनिटाइज़र लगाना है। इनफैक्ट हम जब भी बच्चों का कोई भी काम करें हमें अपने हाथ को हमेशा सैनिटाइज़ करना चाहिए। बाहर से आए या हम कुछ भी बच्चों का बनाए हमेशा सैनिटाइज़ करिए, नहीं सैनिटाइज़र है तो आप अच्छे से वॉश तो करिए एटलीस्ट। तो दूसरी चीज़ ये है। तीसरी चीज़ ये है कि आपने इस वीडियो में देखा कि जो पेस्ट बना है बहुत ही थिक है, बहुत ही कंसनट्रेटेड फॉर्म में है। तो आप क्या करोगे, उस पेस्ट का ओनली थोड़ा सा पार्ट लोगे, उसमें आप पानी मिलाओगे जो ल्यूकवार्म वाटर है जो मैंने बॉयल करके पहले से रखा था, उसे वो पानी ठंडा हो गया था उसे हल्का सा वार्म और किया मैंने और उसी को मैंने इस पेस्ट बनाने में यूज़ किया है। तो आप उसे ल्यूकवार्म वाटर को हल्का सा मिक्स करके फिर बच्चे को दोगे। आप डायरेक्टली इस बच्चे को दोगे ये थिक पेस्ट तो बच्चा वैसे भी नहीं ले पाएगा, तो इट्स बेटर कि आप उसको डाइल्यूट करके दो ताकि वो इजीली उसके गले से उतर जाए। फिर भी आपको लग रहा है कि बच्चे को ये पसंद नहीं आ रहा, तो आप क्या करो, नेक्स्ट टाइम जब ये पेस्ट बना के दो इसे, तो इसमें जस्ट एक ड्रॉप शहद यानी हनी आप मिक्स कर सकते हो। ट्राई करना अवॉइड करने का बिकॉज ये ऐसे ही बच्चा ले लेता है, जनरली प्रॉब्लम नहीं आती है। इन केस आए बिकॉज इट इज़ अ हॉट इंडियन स्पाइस तो आप ये शहद मिक्स कर सकते हो। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। चौथी चीज़ ये ध्यान रखनी है जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है
कि आपको ये मिक्स ओनली 0.5 ml ही देना है, उससे ज़्यादा आप नहीं दोगे इससे, बिकॉज ये स्पाइस बहुत ज़्यादा गर्म होती है, इससे बच्चे को दिक्कत हो सकती है। इन केस आप बहुत ही ठंडी ठंडी जगह में रह रहे हो तो आप थोड़ा सा 0.7 ml या 0.8 ml दे सकते हो, बट नॉट मोर देन दैट। तो ये पॉइंट्स आपने याद रखने हैं। और अगर मेजर करने में दिक्कत है तो हमारे पास जो मेडिसिन की बॉटल्स आती है, बच्चों को हम जनरली ड्रॉपर से देते हैं, तो आप ड्रॉपर से दे देना बच्चे को, 0.5 ml से मेजर कर लेना और उसी से आप देना बच्चे को ये। तो इसके बाद जो है, ये कितने बड़े बच्चे को आप दे सकते हो, हमेशा हमें ध्यान रखना है, हमेशा 6 मंथ से ऊपर के बच्चे को ही हम इस तरह की कोई भी चीज़ दे सकते हैं। जैसे कि हमें पता है 6 मंथ से पहले हम बच्चे को ना पानी दे सकते, कुछ दे सकते हैं, सिर्फ ब्रेस्ट फीडिंग करा सकते हैं या फॉर्मूला फीड पे ही रखेंगे हम बच्चे को। उसके अलावा आपने कुछ नहीं देना अनटिल एंड अनलेस योर पेडियाट्रिशियन प्रिस्क्राइब्स यू। So these are the things you have to keep in mind. So I hope you like my video. Kindly take this remedy into action in case your baby is suffering from cough and cold. अगर आपकी बेबी को कफ एंड कोल्ड से परेशानी हो रही है तो आप इस रेमेडी को अप्लाई करें। और ये एक ऐसी रेमेडी है जो आप पूरे विंटर्स, थ्रू आउट द विंटर्स एवरी डे उसे दे सकते हैं। अब ये कब देनी है मेडिसिन, इट्स बेटर, या तो मैं प्रेफर करती हूँ सुबह अर्ली मॉर्निंग खाली पेट आप दे दो, या सोते टाइम आप बच्चे को दे सकते हो। इसके बाद इस मेडिसिन के फ़ायदे ये हैं कि ये बच्चे के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, बहुत ही अच्छी है ये। बच्चे की स्किन अच्छी हो जाती है, बच्चे का ब्रेन बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाता है, और भी बीमारियों से लड़ने की बच्चे में ताकत आती है। तो ये मेडिसिन आप दे सकते हो, जायफल थ्रू आउट द विंटर आप दे सकते हो। गर्मियों में आप अवॉइड करना, तभी देना जब आपको लगे बच्चे की सर्दी जुकाम हो रही है। अगेन ये रेमेडी तभी आप काम करेगी जितनी जल्दी आपको पता चले बच्चे को सर्दी है, आप इंस्टेंटली इसे बना के दे दो, बिकॉज इस तरह की चीज़ें हमें रखनी ही चाहिए घर पे। कई लोगों के घर में नहीं होती जायफल, बट जैसे ही घर में एक बेबी है आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना और ये सब चीज़ें हमेशा अपने पास रखनी है। सो होप यू लाइक माई वीडियो, सो कीप वॉचिंग माई चैनल। गुड बाय।